Hello students, welcome to our class. Today we are going to study the main question answers of understanding diversity. Hope you are all aware with the concept understanding diversity. So students, the first question is, draw up a list of different festivals celebrated in your locality. Which of these celebrations are shared by members of different regional and religious communities? It means आपने एक लिस्ट बनानी है अलग अलग फेस्टिवल्स की जो आपकी लोकेलिटी में सेलिब्रेट होते हैं, और वो सेलिब्रेशंस जो आपके डिफरेंट रीजनल और डिफरेंट रिलीजियस कम्युनिटी सेलिब्रेट करते हैं. यू हैव टू मेक द लिस्ट ऑफ दैट डिफरेंट फेस्टिवल्स. सो Answer is, India is a colorful country where people of all religious backgrounds live harmoniously. The people of different religions celebrate their festival throughout the year. Hindus all over the country celebrate Holi, Diwali, Dashera. Jains celebrate Mahavir Jayanti. Buddhists celebrate Buddha Purnima, Sikhs celebrate Lohri, Baisakhi. Hindus in North India, they celebrate Makar Sankranti, while South Indians celebrate the Pongal on the same day. In the Northeast, the people celebrate Bihu, which is spread the delight of spring, while Sikhs celebrate the same days as Baisakhi. Republic Day, Independence Day and Gandhi Jayanti, these are national festivals and hence the people of all communities celebrate them. The students, हमारी जो कंट्री है इंडिया, वो बहुत ज़्यादा कलरफुल कंट्री है. यहाँ पर बहुत सारे रिलीजियस बैकग्राउंड हैं. हर अलग अलग रिलीजियस के पर्सन्स अलग अलग फेस्टिवल्स को सेलिब्रेट करते हैं. If we have to make a festivals list, so there are lots of festivals like Holi, Diwali, Dashera, Pongal, Onam. There are lots of festivals which are celebrated togetherly in the country. If I'm talking about Hindus, Hindus all over the country celebrate Holi, Diwali, Dashera. If I'm talking about Jains, they celebrate Mahavir Jayanti. Buddhism celebrate Buddha's Purnima. And Sikh celebrate Lohri and Baisakhi. Same, जो North के हिंदू हैं वो celebrate करते हैं मकर संक्रांति, जबकि same time पे South Indian celebrate करते हैं Pongal. North East के persons Bihu celebrate करते हैं. Same side पे North में Sikhs Baisakhi celebrate करते हैं. If I'm talking about the harvesting, हरियाणा पंजाब में हम harvesting में Baisakhi मनाते हैं या मकर संक्रांत मनाते हैं, लेकिन साउथ में बैसाखी यानी हार्वेस्टिंग फेस्टिवल के रूप में पोंगल मनाया जाता है. सम आर द फेस्टिवल्स विच आर सेलिब्रेटेड बाय ईच कम्युनिटीज, जस्ट लाइक अ रिपब्लिक डे, इंडिपेंडेंस डे, गांधी जयंती. दीज आर द नेशनल फेस्टिवल्स विच आर सेलिब्रेटेड बाय ईच एंड एवरी कम्युनिटी ऑफ पीपल. सो हेयर इज अ डिफरेंट लिस्ट ऑफ all the festivals which are celebrated in our locality or in the complete country in India. Hope you understand this question. So move further for the second question. What do you think living in India with its rich heritage of diversity adds to your life? आपको क्या लगता है कि अगर हम इंडिया में रहते हैं और इंडिया सबसे ज़्यादा रिच कंट्री है इन द फील्ड ऑफ हेरिटेज एंड ऑफ डाइवर्सिटी, यहाँ पे बहुत डाइवर्सिटी है, तो आपको क्या लगता है कि अगर आप इंडिया में रहते हो तो वो डाइवर्सिटी आपकी लाइफ में इंक्लूड हो जाएगी? लेट्स फाइंड आउट द आंसर. इंडिया इज़ अ कंट्री ऑफ मैनी डाइवर्सिटीज. वी स्पीक डिफरेंट लैंग्वेजेस, have various types of food, celebrate different type of festivals and practice different religions. We do many things that are similar except
that we do not do them in different ways. For example, in North India, Hindu New Year is celebrated with the start of Navratri, while Maharashtrians celebrate the same day as a Gudi Padwa. तो इंडिया में बहुत सारी डाइवर्सिटी है एंड इन द कंप्लीट चैप्टर अंडरस्टैंडिंग डाइवर्सिटी वी लर्न अबाउट द डाइवर्सिटी प्रेजेंट इन इंडिया. वी लर्न द कंसेप्ट विद द टू डिफरेंट रीजन्स लद्दाख एंड केरल. जस्ट लाइक कि इंडिया इज अ कंट्री ऑफ मैनी डाइवर्सिटी. इस कंट्री में हम बहुत सारी लैंग्वेजेस को स्पीक करते हैं, बहुत सारे फूड्स को देखते हैं, बहुत सारे फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं, बहुत सारे रिलीजियस इंडिया में इंक्लूड है. तो हम बहुत सारी चीज़ें करते हैं सिमिलर थिंग बट इन अ डिफरेंट डिफरेंट वेज. हम सेम चीज़ सेलिब्रेट कर रहे हैं लेकिन अलग अलग तरीके से. हम सेलिब्रेट तो हार्वेस्ट फेस्टिवल ही कर रहे हैं ना, नेम अलग है. कहीं हम उसे बैसाखी का नाम देते हैं तो कहीं हम उसे पोंगल का नाम देते हैं. नॉर्थ इंडिया में हिंदू न्यू ईयर को सेलिब्रेट करते हैं जब नवरात्रि स्टार्ट होता है, और वहीं महाराष्ट्रियंस सेलिब्रेट करते हैं गुडी पूर्णिमा से. सो देयर आर लॉट्स ऑफ फेस्टिवल्स विच आर सेलिब्रेटेड इन आर कंट्री. सो अगर हम इंडिया में रहते हैं तो वी लर्न फ्रॉम दैट डाइवर्सिटी. क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3. डू यू थिंक द टर्म यूनिटी इन डाइवर्सिटी इज एन एप्रोप्रिएट टर्म टू डिस्क्राइब इंडिया? क्या आपको लगता है यूनिटी इन डाइवर्सिटी एक ऐसी टर्म है जो आपकी पूरी इंडिया को डिस्क्राइब करेगी? वट डू यू थिंक नेहरू इज ट्राइंग टू से अबाउट इंडियन यूनिटी इन द सेंटेंस कोटेड अबव फ्रॉम हिज बुक द डिस्कवरी ऑफ इंडिया? आपको क्या लगता है कि नेहरू ने क्या बोलने की कोशिश करी यूनिटी ऑफ इंडिया के बारे में जो उन्होंने अपनी बुक में यूनिटी ऑफ डाइवर्सिटी के नेम से इंडियन को डिफाइन किया? द नेम ऑफ हिज बुक इज डिस्कवरी ऑफ इंडिया. सो आंसर इज येस. इन माई ओपिनियन द टर्म यूनिटी इन डाइवर्सिटी इज एप्रोप्रिएट टू डिस्क्राइब इंडिया. येस आई एग्री विद द स्टेटमेंट Unity in diversity is appropriate which describes the India. India's diversity has always been recognized as its strength. India mein diversity hamesha aise recognized kari jati hai jaise ek strength. During the freedom movement, the people of from different cultural, religious and regional backgrounds come together and started joint freedom movement to oppose the British rules. Freedom movement के दिन बहुत सारे persons थे जो अलग अलग culture से थे, अलग अलग region से थे, अलग अलग regional backgrounds से थे. वो सब इकट्ठे आए और उन्होंने jointly freedom movement में British के खिलाफ अपना work किया. This strength of unity made it difficult for Britishers to hold on power in India for a longer time. यही एक unity थी जिसने Britishers की power को ख़त्म किया था. यही एक unity थी जिसकी वजह से Britishers ज़्यादा लंबे time तक India पर अपना hold नहीं कर पाए. Also the same national flag was used as a mean of protest against Britishers everywhere. Same national flag भी use किया गया ताकि वो protest कर सके Britishers के against, और हर जगह ये flag use हुआ. In his book, नेहरू जी ने अपनी book में the discovery of India, जवाहरलाल नेहरू say that the Indian unity is not something imposed from outside, but rather it was something deeper and within its fold. The wideness tolerance of belief and custom was practiced and every variety acknowledged and even encouraged. Discovery of India mein students Jawaharlal Nehru ji ne kaha tha ki India mein jo unity hai wo koi humne impose nahi kari hai, kisi ne bahar se aake unity nahi dali hai. Ye
एक डीपर विद इन फोल्ड है जो इंडिया के अंदर ही है। ये कस्टम बिलीव्स, हम हर पर्सन इस कस्टम बिलीव्स को मानता है, प्रैक्टिस करते हैं और यही हमें इनक्रेज करते हैं यूनिटी के लिए। तो बच्चा, अगर हम ज्योग्राफिकली अलग हैं, हम लैंग्वेज के वाइज अलग हैं, कल्चरल के अकॉर्डिंग डिफरेंस है, बट वी ऑल आर टुगेदर, वी ऑल हैव सम ट्रेडिशंस टू फॉलो। सो आंसर देयरफॉर, डिस्पाइट हैविंग ज्योग्राफिकल लैंग्वेज एंड कल्चरल डिफरेंस, द पीपल ऑफ इंडिया आर लिविंग इन अ पीस विद रिस्पेक्ट फॉर ईच अदर ट्रेडिशंस एंड विद यूनिटी। हम इंडिया में हर पर्सन यहाँ सर्वाइव करता है, सब पीस में रहते हैं, सबको एक दूसरे के ट्रेडिशंस को फॉलो करना है, यूनिटी को देखना है। होप यू ऑल क्लियर द क्वेश्चन नंबर 3। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4। अंडरलाइन द लाइन इन द पोयम सांग आफ्टर जलियांवाला बाग मास्कर्स, विच अकॉर्डिंग टू यू रिफ्लेक्ट इंडिया एसेंशियल यूनिटी। जो पोयम जलियांवाला बाग के बाद गाई गई थी, जो हम अपने चैप्टर में भी हमने कवर की थी, उसमें कहाँ पर ये चीज़ रिफ्लेक्ट हुई है कि इंडिया एक यूनिटी कंट्री है, यूनाइटी कंट्री है। सो आंसर इज द ब्लड ऑफ हिंदूज एंड मुस्लिम्स फ्लोस टुगेदर टुडे। आज हिंदू और मुस्लिम का खून एक साथ बहा है। दिस लाइन इन द पोयम सैंग आफ्टर द जलियांवाला बाग मास्कर्स रिफ्लेक्ट्स इंडियाज एसेंशियल यूनिटी। जहाँ पर कहा गया ना हिंदू और मुस्लिम का खून इकट्ठे बहा है, यहाँ इंडियन यूनिटी को डिस्क्राइब किया गया है। क्यों? क्योंकि हमने इकट्ठे काम किया है। आज हिंदू मुस्लिम हम अलग कर रहे हैं, बट दे आर नॉट डिफरेंट, दे ऑल आर पर्सन ऑफ, दे ऑल आर सिटीजन ऑफ अ कंट्री, द नेम ऑफ कंट्री इज इंडिया। आज उनका खून इकट्ठे बह रहा है, इट मीन्स वी आर अ यूनाइटेड कंट्री। दिस लाइन फ्रॉम द पोयम डिस्क्राइब द यूनिटी ऑफ इंडियंस। द लाइन इज द ब्लड ऑफ हिंदूज एंड मुस्लिम फ्लो टुगेदर टूडे। क्लियर? मूव फर्दर फॉर द क्वेश्चन नंबर 5। चूज अनदर रीजन इन इंडिया एंड डू अ सिमिलर स्टडी ऑफ हिस्टोरिकल एंड ज्योग्राफिकल फैक्टर्स दैट इन्फ्लुएंस द डाइवर्सिटी फाउंड देयर। आर दिस हिस्टोरिकल एंड ज्योग्राफिकल फैक्टर्स कनेक्टेड टू ईच अदर? हाउ? आपको कोई भी रीजन लेना है जो बिल्कुल उसमें एक सिमिलर स्टडी करनी है हिस्टोरिकल एंड ज्योग्राफिकल फैक्टर्स की, और ये बताना है कि क्या उन फैक्टर्स से डाइवर्सिटी है, और हिस्टोरिकल ज्योग्राफिकल फैक्टर्स एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं, अगर हैं तो कैसे। सो आंसर इज रीजन हमने ली है लद्दाख। ज्योग्राफिकल फीचर्स, लद्दाख इज अ डेजर्ट इन द माउंटेन्स ऑफ द ईस्टर्न पार्ट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। वेरी लिटल एग्रीकल्चर इज पॉसिबल हेयर सिंस दिस रीजन डज नॉट रिसीव एनी रेनफॉल एंड दिस कवर्ड इन अ स्नो फॉर अ लार्ज पार्ट ऑफ ईयर्स। देयर आर अ फ्यू ट्रीज दैट कैन ग्रो इन दिस रीजन। फॉर ड्रिंकिंग वाटर द पीपल डिपेंड ऑन मेल्टिंग स्नो ड्यूरिंग द समर मंथ। तो हमारा फर्स्ट रीजन है लद्दाख। सो शैल वी स्टार्ट विद द ज्योग्राफिकल फीचर्स? अगर मैं लद्दाख के ज्योग्राफिकल फीचर्स की बात करूँ तो लद्दाख एक डेजर्ट है माउंटेन्स का, जो हमारी जम्मू एंड कश्मीर के ईस्ट पार्ट में है। स्टूडेंट्स, जम्मू एंड कश्मीर हमारी यूनियन टेरिटरी है एंड सेकेंड यूनियन टेरिटरी फ्रॉम द सेम प्लेस इज लद्दाख, जो जम्मू एंड कश्मीर के ईस्ट साइड में, जहाँ पर बहुत कम एग्रीकल्चर होता है। रीज़न, क्योंकि वहाँ बारिश नहीं होती, वहाँ पर पूरा एरिया कवर्ड है स्नो से। स्नो मीन्स बर्फ से। वहाँ पर बहुत कम ट्रीज हैं, ओनली दैट ट्री विच कैन सर्वाइव इन द स्नो सिनेरियो, जो स्नो में भी सर्वाइव कर सकते हैं, बस वही ट्रीज हैं।
अगर आप वहां पर हो तो ड्रिंकिंग वाटर के लिए आपको डिपेंड होना पड़ता है मेल्टिंग स्नो पे। जब स्नो मेल्ट होगी तभी आपको ड्रिंकिंग वाटर मिलेगा। दिस वन इज अ ज्योग्राफिकल फीचर्स ऑफ लद्दाख एंड हिस्टोरिकल फीचर्स। लद्दाख वॉज कंसिडर्ड अ गुड ट्रेड रूट एज इट हैड मैनी पासिस थ्रू विच कारावेंस ट्रेवल्ड टू वॉट इज टूडे कॉल्ड तिब्बत। लद्दाख को बहुत अच्छा ट्रेडिंग प्लेस माना जाता है। यहाँ पर बहुत सारी कारावेंस है जो तिब्बत के थ्रू यहाँ से पास होती हैं। दीज कारावेंस कैरी टेक्सटाइल स्पाइसेस रॉ सिल्क एंड कारपेट। ये कारावेंस अपने साथ टेक्सटाइल स्पाइसेस मसाले सिल्क और कारपेट्स को लेकर मूव करती हैं तिब्बत की ओर। बुद्धिज्म जो है वो तिब्बत से आए थे लद्दाख में। लद्दाख को ऑल्सो दिस यूनियन टेरिटरी इज ऑल्सो नोन एज अ लिटिल तिब्बत। इस्लाम वॉज इंट्रोड्यूस्ड इन दिस रीजन मोर देन 400 ईयर्स अगो। लद्दाख इज अ वेरी रिच ओरल ट्रेडिशंस ऑफ सॉन्ग एंड पोयम। लद्दाख को हम एक बहुत अच्छा रूट मानते हैं जहाँ पर बहुत सारे पासेज हैं जिससे हम कैरावेंस के थ्रू एक जगह से दूसरी जगह पे पास करते हैं। यहाँ पासेस का मतलब होता है द एरिया विथ फ्रॉम वेयर वी मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर एंड पासेस इज द एरिया विच इज मूव्ड थ्रू द माउंटेन्स। कैरावेंस हैं जो टेक्सटाइल स्पाइसेस को लेकर जाती हैं और लद्दाख को छोटा तिब्बत भी बोला जाता है। जहाँ पर बुद्धिज्म आया जो तिब्बत से लद्दाख में आया, इस्लाम आया जो यहाँ पर 400 साल तक सर्वाइव किया। उसके बाद लद्दाख जो है वो बहुत ज़्यादा ट्रेडिशनल है सॉन्ग्स एंड पोयम में। देर आर लॉट्स ऑफ सॉन्ग्स एंड पोयम्स विच आर सांग इन द रीजन लद्दाख। होप द फर्स्ट रीजन फर्स्ट एरिया इज क्लियर टू यू ऑल। मूव फर्दर टू द सेकेंड एरिया द रीजन इज केरला। ज्योग्राफिकल फीचर्स ऑफ केरला इज सिचुएटेड इन द साउथ वेस्ट कॉर्नर ऑफ इंडिया। इट इज सराउंडेड बाय सी ऑन वन हैंड एंड हील्स ऑन द अदर हैंड। इट हैज अ वेट एंड मैरी टाइम ट्रॉपिकल क्लाइमेट इन्फ्लुएंस्ड बाय द सीजनल हैवी रेन्स। The western coastal belt is relatively flat compared to the eastern region and has many lakes and canals. Geographical features के according केरला southwest corner में है इंडिया के और ये एक साइड से सी यानी समुद्र से घिरा हुआ है और दूसरी साइड से हिल से। यहाँ पर बहुत ज़्यादा वेट टेम्परेचर है क्योंकि ट्रॉपिकल और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नियर बाय प्लेस है तो ट्रॉपिकल क्लाइमेट को ये इन्फ्लुएंस करता है। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा सीजनल रेनफॉल होती है। वेस्टर्न कोस्टल बेल्ट में ये एरिया कवर होता है और ये बिल्कुल कंपेयर किया जाता है ईस्टर्न रीजन से वहाँ के लेक्स एंड कैनल्स। आफ्टर दैट हिस्टोरिकल फैक्टर्स। होप यू आर क्लियर विद द ज्योग्राफिकल फैक्टर्स ऑफ केरला। हिस्टोरिकल फैक्टर्स ड्यू टू द कोस्टल एरिया एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट वर प्रिवेल एंड दस देयर आर मैनी पीपल फ्रॉम मैनी रिलीजियस ज्यूश एंड अरेब ट्रेडर्स वर द फर्स्ट टू कम हेयर। द पीपल ऑफ डिफरेंट रिलीजियस बैकग्राउंड कम कैन बी फाउंड इन केरला। हिंदूज इस्लाम जुडाइज्म बुद्धिज्म एंड क्रिश्चियनिटी आर द मेजॉरली फाउंड इन केरला। केरला में बहुत ज़्यादा कोस्टल एरिया है तो सी के नियर बाय है तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा हम रिसोर्सेस को यानी कि रॉ मटेरियल को एक जगह से दूसरी जगह पे मूव कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर ज्यूश और अरेब ट्रेडर्स आए थे। उसके अलावा अलग अलग रिलीजियस आ गया जिनका अलग अलग बैकग्राउंड था। जस्ट लाइक हिंदूज़म आए इस्लाम आए जुडाइज्म आए बुद्धिज्म आए क्रिश्चियनिटीज आए। उसके बाद द फेस्टिवल लाइक ओनम ईद
Christmas, etc. are celebrated in the Kerala. The fertile land and the climate are suited to grow rice, and majority of people here eat rice, fish and vegetable. ओनम, ईद, क्रिसमस, इस तरह के सारे फेस्टिवल इस एरिया में मनाए जाते हैं। इसके बावजूद इसका एरिया बहुत ज़्यादा फर्टाइल है। द रीज़न बिहाइंड इट, द लैंड इज़ नियर बाय द सी। तो यहाँ पर पानी की कोई कमी नहीं होती, इसलिए बहुत ज़्यादा अबंडेंस में राइस को ग्रो किया जाता है। यहाँ पे मेजॉरिटी ऑफ पर्सनस हैं जो राइस खाते हैं, फिश खाते हैं और वेजिटेबल्स खाते हैं, क्योंकि इस एरिया में सबसे ज़्यादा अगर कोई वेजिटेबल, कोई क्रॉप ग्रो होती है तो वो है राइस। तो ये सी के नियर बाय है, तो फिशिंग इनका मेन ऑक्यूपेशन है, तो फिशिंग भी ये खाने में खाते हैं। सो होप यू क्लियर विद द केरला एंड लद्दाख। दो द लद्दाख एंड केरला आर लोकेटेड इन एक्सट्रीम डिफरेंट लोकेशन एंड हैव डिफरेंट हिस्टोरिकल एंड जोग्राफिकल इंटरफेरेंस all together, but both the places have similar religious practices and people of different religions live peacefully here. तो अगर हम कंपैरिजन करें लद्दाख एंड केरला का, तो दोनों ही लोकेशन अलग अलग प्लेस पे है। लद्दाख नॉर्थ में है तो केरला हमारा साउथ में है। दोनों का ज्योग्राफिकल फीचर्स बिल्कुल अलग है। लद्दाख माउंटेनियस एरिया है और केरला पेनिनसुला एरिया, और वी कैन से अ कोस्टल प्लेन। हिस्टोरिकल की बात करें तो लद्दाख में अरेबियंस आए थे तिब्बत के थ्रू, जबकि केरला में ज्यूश आए, बुद्धिज्म आए, जैनिज्म आए। सो देयर आर लॉट्स ऑफ डिफरेंस बिटवीन द लद्दाख एंड केरला, बट द वन थिंग विच इज़ रिमेनिंग, ऑल आर इंडियंस। दोनों प्लेसेस पे रिलीजियस अलग हो सकते हैं, बट रिलीजियस प्रैक्टिसेस सेम है। दोनों में अलग अलग रिलीजियस फॉलो होते हैं, बट दोनों ही अपनी जगह पे हर रिलीजियस को पीसफुली फॉलो करते हैं। दे ऑल आर ईजली सेलिब्रेट ऑल द फेस्टिवल्स विद ईच अदर, दे ऑल आर हैप्पी, एंड दैट इज नोन एज यूनिटी ऑफ डाइवर्सिटी। तो इंडिया में बहुत ज़्यादा यूनिटी ऑफ डाइवर्सिटी है। होप यू ऑल आर अवेयर विद द क्वेश्चन आंसर्स, एंड आई होप आपको ये सारे क्वेश्चन आंसर्स क्लियर हो गए होंगे। होप यू ऑल अंडरस्टैंड ऑल द क्वेश्चंस गिवन इन द चैप्टर। सो मीट यू इन द नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू स्टूडेंट्स, एंड हैव अ ग्रेट डे।